भाई GTA 7 के लिए पीसी दे दो, ये लो 30,000 रुपए। देखो भाई, मैं हवा में नहीं उड़ाता कि GTA 7 चलेगा और 6 चलेगा और आपका बजट 30,000 है। 30,000 में GTA 6 अभी आया नहीं है और अब GTA 7 की बात कर रहे हो। मैं आपको अभी GTA 5 चल रहा है और GTA 5 के लिए पीसी बना के दे रहा हूँ, और अब 30,000 का नहीं, वो भी आपको मात्र 25,000 का दूंगा। ये पकड़ो 5,000 रुपए, ये आपका मैं 25,000 रुपए में GTA 5 खेलने के लायक पीसी आपका बना देता हूँ। सबसे पहले मैं उसके अंदर प्रोसेसर जो यूज कर रहा हूँ वो 3400G प्रोसेसर यूज कर रहा हूँ। मदरबोर्ड उसमें B450 ASRock का लगा रहा हूँ, 8GB रैम लगा रहा हूँ, 256GB SSD लगा रहा हूँ, और तो और 400 वाट पावर सप्लाई एंड्स वैल्यू का लगा रहा हूँ। और जो आपने जो कैबिनेट इन्होंने पहले ही सिलेक्ट कर लिया, वो सामने रखा हुआ है 4 फैन में कैबिनेट। तो भाई मात्र 25,000 रुपए में ये पीसी है और आपका GTA 5 अच्छा खासा चल जाएगा, एडिटिंग भी हो जाएगी, घर के सारे काम हो जाएंगे। ठीक है, फिर बना दो ये। ठीक है।